अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं मोमिना मुजना और मेरे चैनल में आप सबको खुशामदीद। व्यूवर्स, आज मैं सर्दियों के हवाले से एक रेमेडी आपके पास लेकर आई हूँ जो कि बहुत कीमती है। जिन अमराज के लिए ये नुस्खा इस्तेमाल किया जाता है मैं वो भी बताऊंगी। और इन बीमारियों के मरीज हर घर में मौजूद हैं। इन अमराज की मेडिसिन बच्चों और बड़ों के लिए कसीर तादाद में लेकर आते हैं। मेडिसिन ला ला के थक जाते हैं, एंटीबायोटिक्स का कोर्स करते हैं, लेकिन बसा औकात ये होता है कि बीमारी खत्म होने का नाम नहीं लेती और आपका वक्त, पैसा, सब कुछ बर्बाद होता है। तो व्यूवर्स, अगर आप नज़ला, खांसी, नमूनिया, चेस्ट इन्फेक्शन, बुखार, टॉन्सिल्स, गले के अमराज में या इसी तरह की दूसरी चीज़ों में मुब्तला हैं सर्दियों की वजह से या बदलते हुए मौसम की वजह से, तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। किसी भी उम्र के बच्चे, बड़े, उम्र रसीदा लोग अगर इन वजूहात की वजह से परेशान हैं, तो आप इस दफ़ा डॉक्टर के पास ना जाएं और घर पर सिर्फ इस रेमेडी को तैयार करें और इस रेमेडी का इस्तेमाल करके देखें। व्यूवर्स, ये बहुत ही आसान सी एक रेमेडी है जिसके तमाम इंग्रेडिएंट्स आपको बआसानी हर्बल स्टोर से मिल जाएंगे और कुछ चीज़ें तो आपको घर पर ही दस्तयाब हो जाएंगी और इसके बनाने का तरीका भी बहुत आसान है। व्यूवर्स, आप इस रेमेडी को ज़रूर ट्राई कीजिए और देखिए आपके ये बताए हुए तमाम अमराज इस एक छोटी सी रेमेडी की वजह से किस तरह खत्म होंगे और आपका वक्त, पैसा इन बीमारियों को भगाने के लिए इस्तेमाल नहीं होगा। सिर्फ ये एक रेमेडी आप यूज कीजिए और इंशाल्लाह आपको इससे बहुत फायदा होगा। तो व्यूवर्स, रेमेडी कुछ इस तरीके से है। आपको लेने हैं अमरूद के पत्ते 1 किलो, साबुत अमरूद 1 पाव, अनार 1 अदद, छुआरे 7 अदद, अजवाइन 1 छिटाक, पुदीने के पत्ते जड़ समेत 1 छिटाक। सूखा हुआ पुदीना भी इस्तेमाल किया जा सकता है मगर ताज़ा हो तो बहुत अच्छी बात है। गुड़ आधा किलो, देसी लहसुन 1 छिटाक, मेथी दाना 1 छिटाक, हरमल हरमल एक जड़ी बूटी है जो आपको हर्बल स्टोर से मिल जाएगी। हरमल 1 छिटाक, इंजीर 7 अदद, मुनक्का 7 अदद, आटे का छान। आटे का छान वो है कि जब आप आटा छानते हैं तो नीचे छन्नी से उसके जो भूसा और कचरा बचता है उसको आटे का छान कहते हैं। तो आटे का छान आपको लेना है आधा पाव, लौकी 1 छिटाक, सूखी चाय की पत्ती 1 चम्मच। इसका बनाने का तरीका कुछ इस तरीके से है कि आप एक पतीला लीजिए और उसमें 4 किलो पानी डालें। अब तमाम अशियों को अच्छी तरह धो लें और इन तमाम अशियों को आप पतीले में डाल दें, लेकिन गुड़ मत डालिएगा। अब बाकी तमाम अशिया पतीली में डालकर आप चूल्हा जलाएं। इस पतीली पर ढक्कन रख दीजिए। 10 मिनट तेज आंच पर पकाइए। 10 मिनट गुजर चुके हों तो चूल्हे की आंच कम कर दें। अब धीमी आंच पर इसको 2 घंटे तक पकने दीजिए। पानी 2 किलो रह जाए तो उसको चूल्हे से उतार दें। ठंडा हो जाए तो उसको छन्नी से छान कर तमाम अशिया को फेंक दें और जो नीचे सॉल्यूशन बचेगा, जो महलूल बचेगा, उसको दोबारा पतीली में डाल दें और उसमें जो आपने आधा किलो गुड़ अलग से रखा हुआ था वो शामिल कर दें। उसी मर्तबा चूल्हे पर रखें, 30 मिनट तक धीमी आंच पर पकाएं। अब ये एक सिरप तैयार हो जाएगा। इस सिरप को ठंडा कर लें। आप इसको फ्रिज में भी रख सकते हैं। बड़े उम्र के मर्द और खवातीन के लिए सुबह, दोपहर, शाम 2-2 चम्मच इस्तेमाल करना है। 6 माह के बच्चे को छोटा आधा चाय का चम्मच दिन में 3 मरतबा इस्तेमाल करना है। पीरियड्स में भी खवातीन इसको आराम से इस्तेमाल कर सकती हैं। अक्टूबर से ये नुस्खा आपको इस्तेमाल करना शुरू करना है और सर्दियों के आखिर तक इस्तेमाल करना है। इंशाल्लाह आपकी सर्दियां बहुत पुरसुकून गुजरेंगी। व्यूवर्स, ये नुस्खा सेहत का जामिन है। आप इंशाल्लाह इस नुस्खे को इस्तेमाल करेंगे तो मुझे दुआएं ज़रूर देंगे। अपनी दुआओं में मुझे याद रखें। और ये नुस्खा सिर्फ सर्दियों ही में नहीं, गर्मियों में भी इस्तेमाल किया जा सकता है। व्यूवर्स, ये थी मेरी आज की रेमेडी। प्लीज़, अगर आपको मेरी वीडियो से फ़ायदा हुआ है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने कमेंट से मुझे आगाह करें। शुक्रिया।